ये आता है कि पीके में हवेलियाँ के पास ही है। और अब हम जा रहे हैं और हम मोटरवे पर हैं, तो मेरे साथ कुछ दोस्त भी हैं। आपको कैसा फील हो रहा है? आप लोग एक्साइटेड हो कि नहीं? जी भाई, हम बहुत एक्साइटेड हैं इस जगह के लिए। मतलब नई जगह है, अभी तक हम में से किसी ने भी नहीं देखी। हमने लोगों से सुना है, अभी हम देखने जा रहे हैं। सही। और आप जरा अपने ड्राइंग पे सही है सर। अच्छा, तो नौमी भाई आप क्या कहना चाहेंगे? ये मेरे भी यही थॉट्स है। देखते हैं कि चलो सही है, तो फिर अच्छा, तो आपको कैसे फील हो रहा है भाई? बहुत दिल गार्डन गार्डन है। गार्डन हो गया। बहुत अच्छा, दिलकश मंजर है और उम्मीद है आप यहाँ पर आए। बहुत अच्छी जगह है। और कौन सी जगह है? ये जी अम्ब्रेला वाटरफॉल पे हम अभी आ तो रहे नहीं, हैं। अभी तो अभी तो हम रास्ते में हैं जी, और आगे जाएंगे। अच्छे अच्छे मंजर आपको भी दिखाएंगे। हमारे साथ रहिए। बाय बाय। राना साहब सब और उम्मीद ने क्या बोला था? कौन सी डिस्कवरी? न्यू डिस्कवरी। न्यू डिस्कवर्ड ना। बाय। कभी होता है और इस तरह हमारे साथ भी हो गया है। और ये हमारी गाड़ी ख़राब हो गई है, हमारी अफाक भाई की गाड़ी। और बस ये अब क्या चल रहा है? अब बताओ नहीं, आप क्या कर रहे यार बस इंतज़ार कर रहे हैं अब तो हम किसी मैकेनिक का, और आगे देखेंगे क्या होता है। लेकिन हाँ, जगह बहुत खूबसूरत है। हाँ, तो फिर हम अभी आए हुए हैं यहाँ पे हाइकिंग के लिए। हाइकिंग हो रही है। अच्छा, तो अभी हम कितना यार कितनी जगह है? ये जगह काफ़ी ज़्यादा है। और हमारे दोस्त की वीडियो भी बनाई है, वो आप लोगों को जरूर शेयर करेंगे।
उस्मान भाई क्या हाल है?